क्या आप जानते हैं कि हमारे पहाड़ों में आज भी खांसी का एक ऐसा देसी सिरप बनता है जो नस्लों से आजमोदा है। आइए मैं आपको दिखाती हूँ ये कैसे तैयार होता है। सबसे पहले गांव का एक लड़का जंगल जाता है और वहाँ से रेजन ट्री के पके हुए बीज एहतियात से तोड़कर लाता है। पहाड़ी ढलवानों से नीचे उतरते हुए वो इन्हें अपने दामन में समेटकर सीधा घर पहुँचता है। घर आकर वो इन फलों को काटकर अंदर से असल बीज निकालता है। फिर इन्हें ठंडे और साफ पानी में अच्छी तरह धोता है ताकि धूल मिट्टी की कोई अमेजिश ना रहे। अब वो इन बीजों को देसी ओखली में डालकर आहिस्ता आहिस्ता कुचलता है। कुछ देर बाद जब गाढ़ा सा पेस्ट बन जाता है तो वो इसे एक बारीक साफ कपड़े में डालकर पूरा रस निचोड़ लेता है। इस रस को वो एक पुराने लोहे की कढ़ाई में डालकर धीमी आंच पर पकाता है। धीमी आंच पर पकाने से ये रस आहिस्ता आहिस्ता गाढ़ा होता जाता है, यहाँ तक के चम्मच पर ठहर जाए। बस समझें यही इस सिरप की असल निशानी है। जब सिरप बिल्कुल तैयार हो जाता है तो वो इसे एक साफ जार में भरकर महफूज कर लेता है। ये सादा देसी और खालिस पहाड़ी सिरप खांसी को जल्दी आराम देता है और बुखार की शिद्दत भी कम करता है। अगर आपको भी देसी हुनर और गांव की ये खूबसूरत कहानियाँ पसंद हैं तो मुझे फॉलो जरूर करें। क्या आप जानते हैं कि हमारे पहाड़ों में आज भी खांसी का एक ऐसा देसी सिरप बनता है जो नस्लों से आजमोदा है। आइए मैं आपको दिखाती हूँ ये कैसे तैयार होता है। सबसे पहले गांव का एक लड़का जंगल जाता है और वहाँ से रेजन ट्री के पके हुए बीज एहतियात से तोड़कर लाता है। पहाड़ी ढलवानों से नीचे उतरते हुए वो इन्हें अपने दामन में समेटकर सीधा घर पहुँचता है। घर आकर वो इन फलों को काटकर अंदर से असल बीज निकालता है। फिर इन्हें ठंडे और साफ पानी में अच्छी तरह धोता है ताकि धूल मिट्टी की कोई अमेजिश ना रहे। अब वो इन बीजों को देसी ओखली में डालकर आहिस्ता आहिस्ता कुचलता है। कुछ देर बाद जब गाढ़ा सा पेस्ट बन जाता है तो वो इसे एक बारीक साफ कपड़े में डालकर पूरा रस निचोड़ लेता है। इस रस को वो एक पुराने लोहे की कढ़ाई में डालकर धीमी आंच पर पकाता है। धीमी आंच पर पकाने से ये रस आहिस्ता आहिस्ता गाढ़ा होता जाता है, यहाँ तक के चम्मच पर ठहर जाए। बस समझें यही इस सिरप की असल निशानी है। जब सिरप बिल्कुल तैयार हो जाता है तो वो इसे एक साफ जार में भरकर महफूज कर लेता है। ये सादा देसी और खालिस पहाड़ी सिरप खांसी को जल्दी आराम देता है और बुखार की शिद्दत भी कम करता है। अगर आपको भी देसी हुनर और गांव की ये खूबसूरत कहानियाँ पसंद हैं तो मुझे फॉलो जरूर करें।